किसी भी कंस्ट्रक्शन साइट के ऊपर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के साथ साथ कुछ एरिया ऐसा होता है जिसको हम लॉन कहते हैं, जिसके अंदर कुछ ट्रीज़ लगाए जाते हैं, कुछ प्लांट्स लगाए जाते हैं, कुछ फ्लावर्स वगैरह, कुछ श्रब्स लगाई जाती हैं ताकि बिल्डिंग को एक नेचुरल ब्यूटी का टच दिया जा सके। और वो कंपनी जो ये सारे काम करती है उसको लैंडस्केपिंग कंपनी कहते हैं। मेन कॉन्ट्रैक्टर जो है इस कंपनी को सिलेक्ट करता है, इसका प्री क्वालिफिकेशन देता है, प्री क्वालिफिकेशन कंसल्टेंट या डिज़ाइनर को सबमिट करता है। अगर वो अप्रूव कर देते हैं कंसल्टेंट या डिज़ाइनर, तो फिर ये लैंडस्केपिंग कॉन्ट्रैक्टर अपने ट्रीज़, प्लांट्स, श्रब्स और ग्रास वगैरह साइड के ऊपर लेके आता है, उनको इंस्टॉल करता है और लॉन वगैरह को कंप्लीट करता है। थैंक यू।